देखिए, हम लोग आज देखेंगे इस वीडियो में बिहार विधान परिषद सचिवालय यानी डीईओ डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो है आज रिजल्ट जारी कर दी गई है, जिसका परीक्षा जो है 20 अक्टूबर को हुई थी और जो है आज रिजल्ट जारी कर दी गई है। और ये रिजल्ट जो है टाइपिंग और एमएस ऑफिस यानी जो है सीपीटी के लिए जो है रिजल्ट जारी किया गया है। ये टाइपिंग सीपीटी होने वाली है जो कि अंतिम चरण है और जो है इसी से मेरिट भी बनेगा। तो आपके लिए जो है टाइपिंग बहुत जल्द जो है बेनिफिट होना चाहिए, यानी जो है 30 स्पीड जो मांगा गया है ना, सारी इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। और रिजल्ट पहले देख लेते हैं कितना दिया गया है। तो देखिए, है ना, यहाँ पे क्या क्या जांच होगा, हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग, ठीक है, टंकड़ यानी टाइपिंग, और जो है प्लस आपको एमएस ऑफिस वर्ड प्रोसेसिंग जांच। इसमें जो है जितने भी सफल अभ्यर्थी हुए हैं रिटन टेस्ट से टोटल 644 हैं। तो आप सभी से जो है अनुरोध है कि जो है आप अच्छा बेहतर यानी टाइपिंग को करिए, ठीक है, जिनका जिनका भी रिजल्ट हुआ है। और यहाँ पे रोल नंबर है, आप सर्च ना करके एक एक करके मिलान कर लीजिएगा, सर्च नहीं करेगा, ठीक है। और इसका एग्जाम डेट कब होगा यानी टाइपिंग टेस्ट कब होगा, आप वीडियो से चैनल से जुड़ जाइए और टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, ठीक है। हम आप लोग के लिए जो है सबसे बेहतरीन जो है टाइपिंग के लिए ऑनलाइन, जैसे अभी विधान परिषद एसओ का टाइपिंग चल रहा है, बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं, ठीक है। हम दिखा देते हैं टाइपिंग कैसे करना है, आप उस बैच को ले लीजिए। जो है हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में उसमें रहेगा आपको, ठीक है। और टाइपिंग बेहतर हो जाएगा, जिस तरह एग्जाम में लेगा आपको, क्या वन वर्ड जो है बैक स्पेस होगा या फुल बैक स्पेस होगा, या जो है पूरे बैक स्पेस बंद रहेगा, क्या हाईलाइट होगा या नहीं होगा, जो भी सॉफ्टवेयर आपको मिलेगा उसमें सारे कुछ जो इंक्लूड रहेगा, एग्जाम के बेस पे रहेगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे होगा टाइपिंग। देखिए, टाइपिंग सॉफ्टवेयर से जुड़ने के लिए आप घरे बैठे जो है ऑनलाइन या कहीं इंस्टीट्यूट में जा रहे हैं तो भी जो है इसी जो है सॉफ्टवेयर का यूज कर सकते हैं। यह जो सॉफ्टवेयर बिल्कुल जो है ऑनलाइन यानी गूगल के माध्यम से चलेगा। आप जो है इंग्लिश मोबाइल में कुर्तीदेव कर सकते हैं या फॉन्ट जो है कुर्तीदेव लेगा, ठीक है। ये क्लियर रहिए क्योंकि जो है इसी के आधार पर जो है आपको टाइपिंग टेस्ट दी जाएगी, ठीक। तो दूसरा चीज़, कोई भी डाउट है तो आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए, और व्हाट्सएप भी है, कॉल नहीं करेंगे, व्हाट्सएप करिए, टेलीग्राम से जुड़ जाइए। अलग से जो है टाइपिंग का भी टेलीग्राम है ना, और इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। तो हम लोग पहले टाइपिंग कैसे जुड़ेंगे, आप गूगल पे सर्च करिएगा शांति स्टेनो टाइपिंग सॉफ्टवेयर, शांति स्टेनो टाइपिंग सॉफ्टवेयर। जैसे ही आप सर्च करिएगा तो यहाँ पे जो है आपको शांति स्टेनो टाइपिंग सॉफ्टवेयर पे क्लिक कर दीजिएगा और जो है आपको लिंक मिलेगा, फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करिएगा। ये टाइपिंग डॉट शांति सॉफ्टवेयर पर मत क्लिक करिएगा क्योंकि ये जो है आपको टाइपिंग टेस्ट देने वाला सॉफ्टवेयर है। तो आप इस पे क्लिक करिएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जो है बैच को ले सकते हैं। जैसे ही इस पे आइएगा जो है आपको टाइपिंग का यहाँ पे देखिए बहुत सारे मिल जाएगा। तो अपना खोजना है विधान परिषद डीईओ का, ठीक है। देखिए अभी एएसओ का है ना, तो आपको डीईओ का भी मिल जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए घबराना नहीं है, जो है इसी में आपको मिल जाएगा कि ये विधानसभा का है ना, तो विधान परिषद का इसी में आएगा। यहाँ पे जो एएसओ का है ना, तो इसी बैच में जो है आपको इंक्लूड की जाएगी। तो इसीलिए जो है आप इस बैच को देखिए, आज ऑफर दी गई है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, आज ऑफर दी गई है, आप जो है इसको ले सकते हैं। 119 रुपया दिख रहा है 30 दिन के लिए, तो बहुत काफ़ी जो है ऑफर आपको 30 दिन का मिल रहा है, समझिए, है ना। इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों रहेगा, 30 का स्पीड से रहेगा, ठीक है। मैटर जो है एग्जाम के लेवल पर रहेगा, कोई भी दिक्कत नहीं इसमें। जो है प्रीवियस भी मैटर इसमें डाला जाएगा कि एग्जाम में कैसे आया हुआ है। तो आप इस बैच को ही लीजिएगा क्योंकि ये जो एएसओ दिख रहा है ना, यहाँ पे डीईओ भी आ जाएगा, ठीक है। एएसओ और डीईओ दोनों का जो है एक ही रहेगा। तो इस बैच को ले लीजिए और बेनिफिट होगा। और जो है आप बैक स्पेस होगा या नहीं होगा, सभी जो है इस कोर्स को लीजिएगा तो मिल जाएगा। बाय नाउ पे क्लिक करिएगा। जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करिएगा तो आपके पास जो है यहाँ पर डैशबोर्ड ओपन होगा, जिसमें ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर मांगेगा। उस पर जो है मोबाइल नंबर ईमेल आईडी सही डालिएगा। डालने के बाद पेमेंट करिएगा। पेमेंट जैसे ही करिएगा तो आपके जीमेल पे जो है एक मैसेज आएगा, यानी उसमें पासवर्ड रहेगा। जीमेल पे पासवर्ड जाएगा, उसी से वहाँ पे जो है एक लॉगिन टेक्स्ट का भी जो अलग से यूआरएल मिल जाएगा, ठीक है। तो उस पर क्लिक करके जो है आप लॉगिन पेज पे चले जाइएगा और वहाँ पे यूजर नेम यानी आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लीजिएगा, ठीक है। लॉगिन करिएगा या जो है यहाँ पे अभी आइएगा तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए टेस्ट लॉगिन पे क्लिक करिएगा तो भी मिल जाएगा। डेमो चेक करना है तो डेमो भी चेक कर सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए डेमो है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करिएगा तो आप जो है लॉगिन पेज पे चले जाइएगा। यहाँ ईमेल आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लीजिएगा। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट के माध्यम से नहीं बताइए। आप अगर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड आपको कोई भी इशू आ रहा है तो व्हाट्सएप या जो टेलीग्राम में चले आइए, टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। कोई भी क्वेरीज के लिए आप वहां पे जुड़कर दे सकते हैं।
टाइपिंग को बेहतर बनाइए, क्योंकि आपका रिजल्ट आ चुका है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए ऑफर दिया गया है, आप बैच से जुड़ जाइए और फटाफट और टाइपिंग आज से ही शुरू कर दीजिए। बहुत सारे एसओ के बैच जो है लेकर कैंडिडेट जो अपना टाइपिंग बेहतर कर रहे हैं, तो आप भी बेहतर करिए। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, ठीक है। तो चलिए आप लोग जो है बैच को ले लीजिए। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट के माध्यम से ना बताते हुए आप व्हाट्सएप या जो है टेलीग्राम से जुड़ जाइए, ठीक है। सारे कुछ डिस्क्रिप्शन और कमेंट में मिल जाएगा लिंक। तो बहुत बहुत धन्यवाद।